ब्रह्मांड का रचयिता नहीं, मैं काल का लेखक हूं। अपने ही वंश की चिताओं का मैं एकमात्र प्रेक्षक हूं। जिसे तुम धर्म ग्रंथ कहते हो, वो मेरा निजी शमशान था। मेरी कलम की नोक पर टंगा हुआ मेरे पुत्रों का प्राण था। श्रापित लेखक। काला मेरा रंग और काली मेरी स्याही थी। मेरे जन्म के साथ ही लिखी तबाही थी। विचित्र वीर मरा तो मैंने वंश को सींचा। अंधेपन और रोग का मैंने ही नक्शा खींचा। धृतराष्ट्र और पांडु मेरे ही पाप के फल थे, जो भविष्य में बनने वाले महाकाल के हल थे। मैंने ही वो बीज बोया जो कुरुक्षेत्र में फला। मेरी ही आंखों के सामने मेरा पूरा घर जला। हस्तिनापुर की नींव में मैंने ही दरार भरी थी। वो महाभारत नहीं, मेरे परिवार की मरी थी। स्याही नहीं, मैंने पौधों के रक्त से इतिहास लिखा। अपनी ही आंखों से अपने वंश का विनाश लिखा। कृष्ण द्वैपायन। गणेश लिख रहे थे पर कांप रही थी मेरी रूह। मैं जानता था कैसे टूटेगा अभिमन्यु का चक्रव्यूह। गंधारी को 100 पुत्रों का वरदान मैंने दिया। जानबूझ कर बारूद का निर्माण मैंने दिया। हर श्लोक में एक योद्धा की मौत छिपी थी। मेरी बुद्धि में ही सर्वनाश की लौ छिपी थी। मैं रोना चाहता था पर नियति ने रोका। मैंने खुद अपने हाथों से अपनी संतानों को झोंका। ज्ञानी होना सबसे बड़ा अभिशाप है, भविष्य देखना ईश्वर का पाप है। स्याही नहीं, मैंने पौधों के रक्त से इतिहास लिखा। अपनी ही आंखों से अपने वंश का विनाश लिखा। संजय की दिव्य दृष्टि मेरा ही दिया श्राप था। हर कटी हुई गर्दन मेरा ही निजी पाप था। भीष्म तीरों पर लेटे, द्रोण का शीश कटा। जब कर्ण का पहिया कीचड़ में जा सटा। अश्वत्थामा का ब्रह्मास्त्र, उत्तरा का जला हुआ गर्भ मैंने देखा। कलयुग का पहला विषैला सर्प, 18 अक्षौहिणी सेना धुआं बनकर उड़ गई। उस दिन मानवता की रीढ़ हमेशा को मुड़ गई। मैदान में केवल गिद्ध और कुत्ते बचे थे, जो मेरी ही कहानी के पात्र सचे थे। स्याही नहीं, मैंने पौधों के रक्त से इतिहास लिखा। अपनी ही आंखों से अपने वंश का विनाश लिखा। युद्ध तो रुक गया पर मेरी कलम नहीं रुकी। द्वारका नगरी भी समुद्र के आगे झुकी। मैंने लिखा कैसे भगवान को तीर लगता है, कैसे एक ईश्वर इंसान की तरह मरता है। अब मैं भटक रहा हूँ अमरता का बोझ लिए। कलयुग के अंधेरे में जान की खोज किए। हजारों साल से मैं हिमालय में रोता हूँ। रोज अपनी ही लिखी मौत में सोता हूँ। मौत सबको आती है बस मुझे छोड़कर। समय आगे बढ़ गया मुझसे मुंह मोड़ कर। नमोस्तुते व्यास विशाल बुद्धे पुल्लारनिन्दयत पत्र नेत्रयेन त्वया भारतैलपूर्णः प्रज्वालितो ज्ञानमय प्रदीपः।